अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हुवल शाफी में आपका खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, वो ग़िज़ाएं जो याददाश्त को कमज़ोर करते हैं। जिस्म के साथ साथ दिमाग को भी सेहतमंद रहने के लिए ग़िज़ाइयत की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन कुछ ऐसी ग़िज़ाएं भी होती हैं जिनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपकी याददाश्त को कमज़ोर करते हैं, और ऐसी ग़िज़ाओं का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल न करना ही सेहत के लिए बेहतर है। इन ग़िज़ाओं के फ़ायदे भी हैं, लेकिन इनका ज़्यादा इस्तेमाल खतरनाक साबित हो सकता है। दोस्तों, टूना मछली। टूना नामी मछली में बेइंतहा प्रोटीन्स मौजूद होती हैं और ये सेहत के लिए फायदेमंद भी है, लेकिन इसे बहुत ज्यादा खाना खतरनाक साबित हो सकता है। इस मछली को 2 हफ्तों में एक बार खाया जाए तो बेहतर है। ये इतनी गर्म होती है कि अगर इसे ज्यादा खाया जाए तो दिमाग मुतासिर हो सकता है, जिससे याददाश्त भी कमजोर होने का खतरा बढ़ जाएगा। दोस्तों, सवैया सास। सवैया सास जैसी चीज आपको फायदा पहुंचाने से ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। इसमें नमक और सोडियम की मिकदार बेइंतहा ज्यादा होती है और इन दोनों ही का ज्यादा इस्तेमाल दिमाग के लिए नुकसानदेह है। ये दिमाग तक खून के बहाव को होका करता है, जिससे याददाश्त कमजोर होने के साथ साथ कई और मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, केनू का जूस। केनू के जूस में चीनी की मिकदार बेइंतहा ज्यादा होती है और ये बहुत सी वजूहात के बायस खतरनाक है। इसका ज्यादा इस्तेमाल आपकी रोजमर्रा की जिंदगी मुतासर करने के साथ साथ आपके जहन को कमजोर करता है, जबकि इसके ज्यादा इस्तेमाल की वजह से इंसान आहिस्ता आहिस्ता खुद को कमजोर महसूस करने लगता है। दोस्तों, सफेद चावल। सफेद चावलों में कार्ब्स ज्यादा मिकदार में मौजूद होने के बायस ये जहनी फिंक्श के लिए ठीक नहीं। इन चावलों को ज्यादा खाने से डिप्रेशन का खतरा भी काफी हद तक बढ़ सकता है। इनसे बेहतर यह है कि आप गंदम का इस्तेमाल अपनी जिंदगी में बढ़ा दें। दोस्तों, मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक करें। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें ताकि दूसरों तक भी ये वीडियो आसानी से पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल के साथ बने रहें।